भाइयों नमस्कार। आज जो मैं वीडियो लाया हूँ ये है 241 ट्रैक्टर मैसी फर्गूसन और मॉडल है 14 और ये रामराज के अंदर है और ये हमारे भाई हैं और ये आज मिस्त्री साहब हैं, मतलब रामराज गुरजीत, और ये 41 में टर्बो लगा रही हैं। और यूपी में 41 में 575 महिंद्रा में तो बहुत टर्बो हैं, पर लेकिन 41 मैसी के ट्रैक्टर में 41 में पहली बार टर्बो लग रही है। ये है और कमेंट करके कि 41 में टर्बो देखी है या नहीं देखी यूपी के अंदर।